अस्सलाम वालेकुम। कारस्तानिया के इस एपिसोड में हम लोगों ने करना है अपनी खैबर को स्ट्रिप। अस्सलाम वालेकुम। कारस्तानिया के एक और नए एपिसोड में खुश आमदीद। इस एपिसोड को स्पॉन्सर किया है ऑटोजीनी ने। ऑटोजीनी बेसिकली एक कार मेंटेनेंस सर्विस है जो आपको डोर स्टेप पे सर्विसेज प्रोवाइड करती है। अगर आपको कोई भी ऑयल चेंज या ट्यूनिंग वगैरह चाहिए है तो वो घर पे आकर कर देंगे आपके। अगर आप लाहौर में हैं तो फ़िलहाल वो लाहौर में सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। और इन केस अगर आपको रोड साइड असिस्टेंस चाहिए, यानी कि गाड़ी आपकी रोड पे ख़राब हो गई है, तो यू कैन ऑलवेज कॉल ऑटोजीनी और दे विल टेक केयर ऑफ इट। अब गाड़ी स्ट्रिप करने का मतलब क्या है? गाड़ी स्ट्रिप करने से मुराद मेरी ये है कि हम लोगों ने गाड़ी के अंदर से हर चीज़ निकाल देनी है। सीट्स, उसकी ट्रिम, उसके डैशबोर्ड, इलेक्ट्रिकल्स, इंजन, ट्रांसमिशन, हर चीज़। ये हम कर क्यों रहे हैं? ये हम कर इसलिए रहे हैं क्योंकि गाड़ी को हमने सैंड ब्लास्ट करवाना है। सैंड ब्लास्टिंग का मैं एक प्रॉपर एपिसोड करूँगा जहाँ पे आपको सैंड ब्लास्टिंग होती दिखाऊंगा, उसके फ़ायदे बताऊँगा। उसका अगर मैं मुख्तसरन बात करूँ तो सैंड ब्लास्टिंग के अंदर बेसिकली प्रेशर के साथ गाड़ी की बॉडी को रेत मारी जाती है, जिसकी वजह से जो भी जंग, पुटीन या पेंट उसके ऊपर है वो उतर जाता है और आपको एक बेहतर सरफेस नज़र आ जाती है कि आपने जो डेंटिंग करवानी है एक्चुअली उसके अंदर आपने करवाना क्या कुछ है और किन एरियाज़ के ऊपर आप लोगों ने टेंशन ज़्यादा देनी है। तो विदाउट फर्दर टू अब हम गाड़ी पर काम शुरू करते हैं, तो लेट्स सी। लेकिन उससे पहले एक चवल जो मैंने मारी है, आई एम नॉट प्राउड ऑफ इट। बॉडी का काम हुआ नहीं और चले थे ब्रेक सर्विस करवाने। देख लो, सोचा था गाड़ी स्ट्रिप करवाने में भी टाइम है तो ब्रेक सर्विस करवा लीजिए। बैड डिसीजन। वाले साहब की एक बात याद आई कि बेटा तेरी जल्दबाजी तुझे एक दिन बहुत नुकसान करवाएंगी। तो इस सारे प्रोसेस में 2 दिन ज़ाया हो गए। अकल तब आई जब जो भी पार्ट खोल रहे थे वो ख़राब निकल रहा था। सस्पेंशन का हर पार्ट ख़राब निकल रहा था, एक्सल्स ख़राब थे। इसका मतलब है सस्पेंशन का प्रॉपर डू ओवर करना था और ये काम अभी करने का फ़ायदा कोई नहीं था, बिकॉज गाड़ी हमने दोबारा पूरी खोलनी ही है। तो सस्पेंशन तभी नहीं लगाएंगे जब गाड़ी को फाइनली बंद कर रहे होंगे। तो खैर अपनी गलती मानी और गाड़ी को दोबारा बंद कर दिया और उसके बाद एक प्रॉपर चेकलिस्ट बनाई हर उस काम की जो करने वाला है, ताकि हम डी-ट्रैक ना हो। इस सारे प्रोसेस में हमने मेनली 4 टूल्स यूज़ किए हैं, 10, 12 और 14 नंबर की चाबी और इसके अलावा पेचकस और कहीं कहीं पे थोड़ा। सीटें बहुत मुश्किल काम है, ऊपर से बस एक सीट निकल गई है, दूसरी बेल्ट हुई हुई है, तोड़ना पड़ेगा। आप लोग ये खाली स्क्रीन देखो, तब तक मैं हथौड़ा ढूंढ के आया। 1 मिनट। जब कोई चीज़ निकल ना रही हो, हथौड़ा ओरिजिनली सीट इस वाइट बार पे लगती है, लेकिन इन्होंने सीट आगे मूव करने के लिए एक और बार आगे वेल्ड करवाई हुई थी। ये बहुत ही एक इंजीनियस सोल्यूशन है। अगर हाइट कम है आपकी और आपने सीट को आगे मूव करना है फैक्ट्री पोजीशन से भी ज़्यादा, तो हम लोग इसको निकलवा देंगे क्योंकि हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ये इसके रबट है, फटश के होम हैंड सिल। ना कर वो चाहिए होता है, छोड़ दे। सीट्स निकल आई हैं, कारपेट निकल आया है। इसके बाद जो अगला काम है उन्हें डैशबोर्ड निकालना है, लेकिन डैशबोर्ड निकालने से पहले बेहतर है कि अगर आप विंड स्क्रीन निकाल लें, डैशबोर्ड निकालने का प्रोसेस आसान हो जाता है। तो विंड स्क्रीन निकालने का तरीका ये है कि एक तार का पीस है ये,
इसको करना ये है कि जो सारी ट्रिम है इसकी सारी ये पूरी जगह से ये उतार देनी है और उसके बाद इसके अंदर जो है वो सिलिकॉन लगी हुई होती है। तो जब एक जगह से हम इसको किसी टूल से प्राई करके विंडशील्ड थोड़ी सी ऊपर करेंगे उसके बाद ये तार अंदर डाल के तो इसको इसके स्क्रीन के साथ साथ लेकर जाएंगे ताकि वो सिलिकॉन जो लगी हुई है वो टूट जाए। तो दिखाता हूँ कैसे होगा। सो बेसिकली करना ये है कि मैं एक पेचकस से इस पेचकस से इसको थोड़ा सा ऊपर उठाऊँगा, जितना हो जाए फिर ये तार इसके अंदर डाल दूँगा। तो यहाँ से डाल के यहाँ से पकड़ लूँगा और फिर इसको इस तरह से मैंने ये इस तरह इस तार को मैंने खींचा ताकि सिलिकॉन जो है वो टूटता जाए साथ साथ। तार टूट गई है तो ये आपके साथ होगा काफ़ी ज़्यादा। तो दोबारा ट्राई करते हैं। अच्छा, गाड़ी खोलते वक्त जो है वो एक चीज़ का ध्यान ये रखना है आप लोगों ने, और ये एक तरीका है जो मैं इस्तेमाल करता हूँ जब भी मैं गाड़ी खोल रहा होता हूँ। ये शॉपिंग बैग्स हैं कुछ, उन शॉपिंग बैग्स का मैं करता ये हूँ कि लेट मी शो यू। ये शॉपिंग बैग को खोल के जितने भी पेज जो मैं खोल रहा हूँ, सो लेट्स से कि ये पेज मैंने खोले हैं, ये 3 एक ही तरह के पेज हैं जो मैंने एक ही जगह से खोले हैं। तो ये मैं इस शॉपिंग बैग के अंदर डाल दूँगा, ठीक है। और इस शॉपिंग बैग को मैं लूँगा और उस चीज़ के साथ लगा दूँगा जिस चीज़ के ये पेज हैं। तो ये मेरे डैशबोर्ड के ढक्कन के पेज हैं, तो मैं इसको इसके साथ लगाऊँगा और फिर इसको टेप कर दूँगा। तो एक आसान तरीका है चीज़ आपकी गुम ना हो ये इंश्योर करने का। मज़े की बात यह है, इस गाड़ी को मैं खोल रहा हूँ तो ये आपको दिखाता हूँ। मेरा नहीं ख्याल पहले कभी खुली है गाड़ी यहाँ से। देखो इसकी जो चीज़ें हैं अपनी जगह पर हैं, और ये जब मैं उतार रहा हूँ तो ये पहली दफ़ा अभी तक ग्लू लगी हुई है इन चीज़ों पे, ये अभी तक नहीं खुली। तो ये एक अच्छी बात है। इसका मतलब ये है कि हमें कोई चवल मैकेनिक्स जो हैं उनके हाथ नहीं चढ़ी है गाड़ी अभी तक। सो इट्स अ गुड साइन। अच्छा यार, वायरिंग खुल गई है
अगर मैं यहाँ से शुरू करूँ तो बैटरी, उसके बाद स्टार्टर, यहाँ से मेरा ख्याल है हेडलाइट की और रेडिएटर की निकलनी है। अगर मैं इधर जाऊँ, ये मेरा ख्याल है ये इंजन की कुछ हैं। उसके बाद आप गाड़ी के अंदर आ जाते हो। गाड़ी के अंदर आकर इस तरह मेरा ख्याल है एसी के होंगे, ये एसी के होंगे, एयर बॉक्स के वगैरह के। गाड़ी के अंदर आते साथ ही किस चीज़ के हैं? ये वहाँ से जब अंदर आती है एसी का सिस्टम है। एसी का। इसके बाद चले गए तो इग्निशन, चाबी वाला स्विच, आपका इंडिकेटर स्विच। उसके बाद ये तार चली जाती है पीछे ब्रेक की तरफ, बैक साइड पे ब्रेक लाइट, सारी लाइट्स जो भी पीछे की हैं, रिवर्स वगैरह। उसके बाद ये आ जाता है फ्यूज़ बॉक्स। अगर वापस आ जाएं तो फ्यूज़ बॉक्स और फिर ये कुछ लाइट्स हैं। तो वायरिंग देखने में तो फ़िलहाल ठीक ही लग रही है। अब उसको जब डिटेल में देखेंगे तो पता चलेगा क्या सीन है। वर्कशॉप पर होने वाली स्ट्रिपिंग का प्रोसेस यहाँ पर मुकम्मल होता है। इसके बाद गाड़ी के अंदर सिर्फ स्टीयरिंग कॉलम, ब्रेक्स और सस्पेंशन की चीज़ें रह गई हैं, क्योंकि हमने गाड़ी को टो करके सैंड ब्लास्टिंग वाली लोकेशन पर लेकर जाना है। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर जाकर ही खुलेंगी। गाड़ी स्ट्रिप करने का प्रोसेस इतना मुश्किल नहीं है अगर आप कुछ छोटी मोटी चीज़ों का ध्यान रखें, जैसे कि चीज़ें संभाल कर रखना, जो चीज़ आप उतार रहे हैं उसको प्रॉपर्ली स्टोर करना, ताकि जब आप वापस लगाने लगें तो आपको प्रॉब्लम का सामना ना हो। इंशाल्लाह अगला एपिसोड जो आप देखेंगे वो सैंड ब्लास्टिंग का होगा। वो कब आएगा इसके बारे में मैं तो कुछ नहीं बता सकता, बिकॉज प्रोसेस जो है वो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है। तो इंशाल्लाह अगले एपिसोड में मुलाकात होगी। अगर आपने अभी तक हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको जो अपडेट्स हैं वो टाइमली मिल सकें। इसके अलावा इफ़ यू गाइस हैव एनी क्वेश्चंस अबाउट द प्रोसेस जो हम लोगों ने किया है, कमेंट्स में वो डाल दें। होपफुली उनका आंसर्स हम लोग आपको देते रहेंगे। थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह अंटिल नेक्स्ट टाइम, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।